हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है चंदन। आज मैं बात करने वाला हूँ पोलो गाड़ी के बारे में। तो एक हमारे पास पोलो आई है। वो गाड़ी 10 किलोमीटर चलने के बाद गाड़ी बंद पड़ता है, पिकअप उसका डाउन होता है। तो कस्टमर का कंप्लेन है कि गाड़ी 10 किलोमीटर चलने के बाद गाड़ी बंद पड़ता है। तो इन्होंने किधर तो दिखाया था गाड़ी, तो कोई मैकेनिक भाई ने बोला है कि इसका हेड खोलना पड़ेगा और वाल का काम करके लेना पड़ेगा। तो इसमें फॉल्ट है सिलेंडर मिसफायर का, 1 नंबर सिलेंडर मिसफायर। तो इसमें क्या हुआ है गाड़ी में प्रॉब्लम, तो आपको हम स्कैन किए हैं गाड़ी, तो आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें सिलेंडर मिसफायर करके कोड आ रहा है। तो आपको मैं बाहर चल के दिखाता हूँ क्या इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। तो फ्रेंड्स, इसमें जो प्रॉब्लम है, तो किसी ने इसमें एक स्पार्क प्लग छोटा डाला हुआ है और बीच वाला बड़ा है, ओरिजिनल है, और दूसरा तीसरा वाला भी वैसे ही है, छोटा ही है। तो स्पार्क प्लग छोटा होने की वजह से ये गाड़ी मिसफायर कर रहा है। तो मैं मैकेनिक भाई लोग से गुजारिश करता हूँ कि ऐसा गलती मत करें, क्योंकि जो स्पार्क प्लग डालना है तो नया ही डालो, वरना नहीं है तो कस्टमर को बोलो 2-3 दिन का टाइम लगेगा। ऐसा काम कृपया करके मत कीजिए, क्योंकि कस्टमर को बहुत तकलीफ़ होता है, कस्टमर आपको ही बदनामी होएगा। तो फिर ऐसा आप काम मत करो कि अपना हाथ से अपना खुद बुराई करें। तो कभी भी स्पार्क प्लग नया डालें और जेन्युइन डालें। तो अभी मैं दिखाता हूँ आपको नया स्पार्क प्लग। ये हमारा नया स्पार्क प्लग है। तो अभी इसमें हम इंस्टॉल करने वाला है नया स्पार्क प्लग, और साइज़ भी आपको दिखा देते हैं कि साइज़ कितना छोटा है। ये साइज़ भी आप देख सकते हैं, साइज़ में डिफरेंट कितना है। स्पार्क प्लग जो लोकल आता है छोटा ही आता है, और ओरिजिनल तो बड़ा ही है। तो कृपया करके ऐसा काम मत करो। तो अभी मैं इस गाड़ी में नया स्पार्क प्लग डालने वाला हूँ और गाड़ी आपको स्टार्ट करके दिखाऊंगा। ओके फ्रेंड्स। तो हमने स्पार्क प्लग फिट किया और इसका कॉयल वगैरह लगा दिया है। अभी गाड़ी स्टार्ट करके और स्कैन करके देखते हैं प्रॉब्लम गाड़ी कैसा है। तो फ्रेंड्स, गाड़ी को स्टार्ट कर दिया है हमने, आप देख सकते हैं। पहले चेक इंजन का लाइट भी आता था एपीसी का, वो आपको दिखाना मैं भूल गया हूँ। तो आप देख सकते हैं, फॉल्ट को भी क्लियर करके देखते हैं। फॉल्ट क्लियर कर दिया हमने। तो आप देख सकते हैं इसमें नो फॉल्ट सब बराबर दिखा रहा है, ओके दिखा रहा है। तो एक बार फिर से हम स्कैन करके देखेंगे। तो एक बार हम फिर से स्कैन कर रहे हैं फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं स्कैन होना चालू हो गया है। स्कैन हमारा हो चुका है। तो फॉल्ट कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स। एक बार बाहर आपको चल के दिखाता हूँ मैं। ये इंजन भी देख सकते हैं, इंजन भी साइलेंट है पूरा, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। तो एक बार हम ट्रायल मारेंगे, ट्रायल मार के चेक करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।